दोस्तों, तो कैसे हम सब, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, कल हम मुर्गी लेके आए हैं, तो इस मुर्गी को दाना वगैरह खिला दिया है। ये देखें। तो अब आपको दिखाते हैं एक मुर्गा। तो वो मुर्गा ये भाई लेके आए हैं, वो कह रहे हैं उसकी प्राइस भी बताते हैं। आप पहले मुर्गा देख लें। आज हम लेने जाएंगे बेबी चिक्स और 4 खानों वाला पिंजरा लेके आएंगे। और ये देखें, ये इधर खुदा बनवाना है, ईंटें वगैरह आई पड़ी हैं। मिस्त्री भाई को लेने जाना है, तो मिस्त्री भाई को लेके आएंगे। एक इधर भी बनना है, ये देखें। और मिस्त्री भाई को लेने जाते हैं, और लेने जाते हैं बेबी चिक्स। और हमने लेना है 4 खानों वाला पिंजरा, और इधर भी खुडे बनवाने हैं। ठीक है, तो चलते हैं फिर बर्ड मार्केट बेबी चिक्स लेने। चले, शुक्रिया।